तो हे हेलो वेलकम बैक एवरीवन, स्वागत है आपका एक और न्यू डे में और न्यू ब्लॉग में गाइस। तो गाइस अभी आ चुके हैं हम लोग मेडिकल पे। यहाँ से हमें विक्रांत भाई की गुप्त रोग की दवाई लेनी है। मुझे गुप्त रोग हुआ, मुझे नहीं पता चला। ओके तो गाइस दवाई वगैरह हम लोग ने ले ली है और आपने ब्लॉग पे इसलिए तो क्लिक करा नहीं होगा कि हम दवाइयाँ लेंगे और आप ये देखोगे। तो यार गाड़ी हमारी बाइक जो है ना वो बहुत ज़्यादा दिक्कत कर रही है, तो यार अभी हमें उसे सही करवाना है। तो सीधे हम यहाँ से वहीं चल रहे हैं। इधर पूरी दावत चल रही है। इधर चल रही है अपना भंडारा कांवरियों के लिए। सब लोग प्रेम भाव से खा रहे हैं कांवरियों के लिए। यहाँ पे सब पूरी की पूरी व्यवस्था करी गई है खाने पीने के लिए। अब यार थोड़ी हम भी अपनी बाइक की व्यवस्था देख लें यार, क्योंकि बहुत ज़्यादा दिक्कत दे रही है। हैंडल कर रही है उसका बेटर। और बताऊँ, सीधा तरफ मोड़ो बाइक के लिए तो उल्टी तरफ जा रही है, उल्टी तरफ मोड़ो तो सीधी तरफ जा रही है। भाई साहब यहाँ आए हैं अपना हैंडल सही करवाने के लिए। इसमें हवा वगैरह कुछ नहीं है जो बता रहे हैं। तो गाइस यार हमारी गाड़ी की विदाई हो चुकी है। कहने का मतलब ये है, जहाँ पे हम लोग आए हैं गाड़ी सही करवाने के लिए, भैया वो चलाने के लिए गाड़ी को लेके गए हैं। और मैंने बोला ना कि हैंडल टेढ़ा हो गया हमारी गाड़ी का, तो ये बंदा बोल रहा है भैया हैंडल देख लो बबलिंग मार रहा है। ये बबलिंग क्या होता है? ये चलती है गाड़ी, जब गाड़ी में हवा वगैरह कम होती है ना तो गाड़ी उछलती है, उसे बबलिंग कहते हैं। साले यही कहते थे कि उछल रही है गाड़ी। अंग्रेज मत बना कर देख मेरे सामने तू। गाड़ी तो गाइस अब पता नहीं 1-2 किलोमीटर चल के आएगी आई थिंक। पता नहीं कहाँ ही ले गए हैं। पेट्रोल है वैसे उसमें यार? नहीं, वो तो खत्म है। A few minutes later. बहुत अच्छी बड़ी गाड़ी। मन्नतों से ले पाया हूँ गाड़ी के वाली। तू तो थार ले रही है। कुछ होगा तो नहीं मेरी गाड़ी को है? तू तो थार ले रही है। अब मैं लूंगा 1-2 लाख हो जाए सब्सक्राइबर तय लूंगा। आ गई। ज़्यादातर यहाँ पे जो काम करते हैं भैया लोग बहुत पुराने टाइम से कर रहे हैं काम। हैंडल में दिक्कत है भैया बस। हाँ, आवाज़ कर रहा है बहुत ज़्यादा। विक्रांत भाई बड़ा दुख हो रहा है अपने सामने अपनी गाड़ी को पिटता हुआ देख के। मुझे बड़ा सुकून मिलता है इसकी जगह तू पिट रहा होता तो। भैया ये भी अपने गांव का मैकेनिक है। ये बताऊं, अभी मेरी बाइक पे बैठा, बोला कि कहते हैं तुम्हारा हैंडल टेढ़ा हो गया है। मैंने बोला आपसे पूछेंगे, तो आपको बैंगर 20 साल का तजुर्बा। उसकी बात है, ये नया मिस्त्री बना है अभी। उसकी मेरी बात आ गई। देख ये तू कतई अंगूठा बांध के लग मिस्त्री रहा है। भैया लग रहा नहीं लग रहा? सही बताना। हाँ बोल दो इसमें। तो गाइस वहाँ से हम लोग निकल चुके हैं, काम हमारा हो गया है डन। यान भाई इसका हैंडल निकलवा के बुलेट का हैंडल लगवा दो इसमें। बुलेट का हैंडल लगवा लूँ? लोग भाई साहब साइलेंसर लगवाते हैं बुलेट का, ये बोल रहा है हैंडल ही बुलेट का लगवा लो। तो गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं वापस अपने घर पे। तो फिर खाना खाने के बाद विक्रांत भाई मिलते हैं। तो गाइस अभी हो चुका है हमारा छोटू मोटू सा खाने का ब्रेक। तो अभी मेरे को अपने घर पे मैं थोड़ा सा खाना पीना खा लूँ, फिर शाम को हमें फिर से निकलना है बाहर। ओके तो गाइस लंच की पार्टी ख़त्म और शाम का धमाका शुरू करने के लिए हम लोग तैयार हैं। गेटअप थोड़ा सा चेंज कर लिया है क्योंकि शाम को हम बाहर निकल रहे हैं। आओ चलो चलते हैं। विक्रांत क्या का जो नया सीन है, जैसी मिलता वैसी कर देता शुरू। शर्ट प्यारी लग रही, कहाँ से ली? कौन सी? जो पहने हुए वो वाली। क्या मालूम कहाँ से ले ली। मोटी होती है, मोटी पत्ती ले जाओ, पत्ती से काम अच्छा होगा। पत्ती 20 रुपए की है और एक 10 रुपए की है। काली पैंट काला पजामा तो मेरा सफेद करवा दोगे। 430 की बोरी थी, उन्होंने लगाई है हमारे लिए 410 की। पूरे के पूरे सिस्टम को ले गए थे ये बोरी लेने के लिए। इतनी बड़ी तो बहुत है। ये तो बहुत छोटी सी है। भाईचारा ऑन द टॉप बेबी। अच्छा वाला है वो? हाँ बहुत बढ़िया। कह रहा है कि पूरा स्वादनगर इसी से करता है। तभी तो सबके पापा ही सुनती हैं। नहीं अब नया वाला आया है। इसी दीवार पे करना है क्या कि अंदर वाली पे? इस वाली पे। तो गाइस देख सकते हैं आप, कुछ ऐसी हालत हो रखी है पहले की, और बिफोर और आफ्टर इसमें लगाएंगे स्टोरी में। उसके बाद आफ्टर होने के बाद ही आपसे मिलेंगे। अभी यहाँ से निकलते हैं। आगे से उठानी कह रही है गाड़ी। हाँ उड़ा भाई। अरे दबा दिए
बीच चौराहे पे दबा दिए विक्रांत के। साइड कर दी हमारी वीडियो। तो गाइस ऐसा तो गाइस अभी सिस्टम कुछ ऐसा है, एक जन और हमारे लिए मिल चुका है। अबे तो नारियल पानी तो आगे मिलता है, अभी एक जन और बढ़ गया। और तुम्हारा नाम क्या है? हमारा नाम साहू, विशाल साहू है। हाँ तो इनका नाम साहू विशाल है, जो हम इन्हें प्यार से विशाल कहते हैं, जल्टिया कहते हैं, ये हम झाड़ू कहते हैं। काट देगा मुझे बता। ये बहुत ज्यादा प्यार करता है ना, इसलिए ये कहता है। कटी कटी क्या देख रहे हो भाई ऊपर? ऊपर ऊपर क्या देख रहे हो? कुछ हो रहा है यार। लिपटे लिपटे ऊपर हो रही ना उसमें पतंगों में। फरसा है फरसा। अब देखो दोस्तों, विशाल यहाँ पे नारियल की आपने सिर रख के दिखाया। तो काटने की बात करी नहीं। मैंने तो काटने की बात करी नहीं। कितने साल का एक्सपीरियंस है भाई आपके लिए काटने का नारियल? 40 साल का। क्या 40 साल का? मैं नहीं सिखाया था इन्हें, सब कुछ मैं नहीं सिखाया इन्हें। हाँ तुमने सिखाया होता तो ऐसी रेड़ी तुम्हारी लगी होती है। छोड़ दी। है? छोड़ दिए वो धंधे जिनके अंजाम थे गंदे। बढ़िया। भाई अपने तो कह रहे हैं कि जल्दी जल्दी कैमरा हटाओ, नारियल लेने आओ, कायदे में नारियल लो। क्या है कौन है? लड़ाई हो गई लड़ाई। से हमने अपना नारियल पानी उठा लिया है और विक्रांत नारियल पानी पी के अपनी कैपेसिटी बढ़ाएंगे। विक्रांत यार साइड बढ़िया लग रही, कसम वाली बात। सही बता। कहाँ से ली तूने? वो दे भाई। थोड़ा सा बढ़िया, थोड़ा सा ऐसी चीज बोल ये लोग कहें कि अरे दे जो बोल दो तूने। थैंक यू सो मच भाई, थैंक यू सो मच। आप नहीं होते तो भाई की कैपेसिटी नहीं बढ़ पाती नारियल पी के, ये कैपेसिटी बढ़ाएंगे। हाँ चेहरा गोरा होता है, और जब खाली हो जाए तो इसे उस पर चढ़ा लेना, छेद इसका बड़ा करके। तुम के जाते हो, दो चार धारा लग जाए मटर के इसकी। चलो चलो चल रहे हैं। जा रहा विक्रांत जी, जा रहा विक्रांत जी। देखो ये वो विक्रांत भाई। अरे विक्रांत जल्दी नीचे उतरो। गाड़ी चलाओ अपनी। विक्रांत कैसा लग रहा है आपको? आपका अपना बिजनेस आपका खुलने वाला है कुछ दिनों बाद। कुछ दिनों बाद नहीं, कल से मैं इधर ही खड़ा हूँगा। जिसको अपने घर में पेंट करवाना हो मुझसे कांटेक्ट कर ले। नंबर 1513 आगे मैं नहीं दे रहा। तो छेद भी नहीं बना। अरे ओए चुप रही आज क्या? और क्या चुबा दिया? गुरुमाला बहुत चुभ रही है पीछे से, सही से पकड़ इसके लिए। अरे गाइस कंधे में घाव कर दिया मार के गुरुमाला गाइस इनने। विक्रांत कोई गलत बात हो गई तो माफ कर दिए। तो उल्टा बोलो, गर्मी चढ़ जाती है। उल्टा नहीं चलो अगली वीडियो। तो गाइस हमारे सारे दोस्त अलग अलग मजदूरी पे लगे हुए हैं। कहाँ से आ रहा है? एक कर रहा है पुताई का काम, एक कर रहा है गेहूँ पिसाने का काम। वो बात अलग है, भाई के खुद ही के गेहूँ है ये। तो अभी हमें भाई के साथ जाना है गेहूँ पिसवाने के लिए। ब्लॉग गाइस काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। कहाँ है? देख अब देखने भी नहीं देगा क्या? इस साल भाई गई हुई है, मैं मत घूसो, बस आराम से चल रहे हैं। इस साल की पूरी पीठ की सिकाई हो रही है, गरम गरम निकला है ना अभी आटा। कैसा लग रहा है विशाल? खुजली जो तेरे खुजाने में जो मजा है वो किसी चीज में मजा नहीं। ऐसा लग रहा है, बताओ समझ लो कितना तेज इनके लिए खुजली मच रही होगी। जो हंस रही है दुनिया मेरी नाकामियों पे, पर मैं काम कर रहा हूँ।